बाबूजी और बेटा सुलभा जी वहां से निकलेंगे, आपको मैसेज में आएंगे। बाबूजी और सुलभा जी अंदर से मैसेज, आप लोग वहां से आइएगा सर। आप ये लोग यहाँ एक्शन। मेरा सामान लेके आ जाओ। बुआ जी देखिए, हम आपकी ट्रेन को चिड़ियाघर प्लेटफॉर्म छोड़ने नहीं देंगे। हाँ होल्ड पोजीशन। बाबूजी थोड़ा सा पीछे, हल्का सा पीछे। कैमरा ऊपर ले, थोड़ा ऊपर ले, ऑफिस हो जाएगा। सुबह सर अपने लेफ्ट आ जाइए और लेफ्ट आइए, बस कोई लेफ्ट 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 रोल करेक्ट। ये मास्टर लाइन रोलिंग। मेरी लाइन से। हाँ सर एक्शन। बुआ जी हम आपकी ट्रेन को चिड़ियाघर प्लेटफॉर्म छोड़ने नहीं देंगे। हाँ बुआ जी, ये क्या दिक्कत बनाया? छोटी सी बात से रुककर आप घर से जा रही हैं। हद है जिद की। मैं जिद्दी दिखती हूँ? मैं जिद्दी दिखती हूँ? मैं जिद्दी दिखती हूँ और हूँ भी। अरे तो ठीक है भैया, आपकी के आगे हम अपने घुटने टेक देंगे। जैसा आप कहेंगी वैसे ही हो जाएगा। छोड़, हाथ मत लगा। जैसा बुआ जी कहेंगी वैसे ही होगा। तो कैसे होगा बाबूजी करते करते? जीतू भाई नहीं लेने वाले थे